क्या आप जानते हैं, ये हरा पीला प्यारा सा तोता आपकी बातें हूबहू दोहरा सकता है। लेकिन ये कैसे मुमकिन है? असल में तोते के गले में सिरिंक्स नाम का एक खास वॉइस ऑर्गन होता है जो अलग अलग ध्वनियों की नकल करने में माहिर है। यही वजह है कि ये इंसानी आवाज से लेकर गाड़ी के हॉर्न तक की आवाज निकाल सकता है। वैसे अगर आप अपनी मम्मी से प्यार करते हो तो अभी के अभी लाइक बटन दबाओ और चैनल सब्सक्राइब करो। मैं देख रहा हूं तोते सिर्फ आवाज नहीं कॉपी करते, बल्कि समय के साथ आपके शब्दों का मतलब भी समझ सकते हैं। सोचिए, एक दिन आपका तोता आपको आपके ही अंदाज में गुड मॉर्निंग कहे, कितना कमाल लगेगा। जानवरों की और भी अद्भुत कहानियों के लिए जुड़े रहिए।